आपकी YouTube न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें YouTube के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर सबसे पहले हेडलाइन। भाजपा के राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा को अजमेर पुलिस ने अजमेर में प्रवेश होने से रोका। उदयपुर से पुलिस की निगरानी में अजमेर पहुंचे राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा को पुलिस ने अजमेर शहर में प्रवेश होने से रोका। इस पर किरोड़ी लाल मीणा अपनी गाड़ी से पैदल ही हाईवे की ओर रवाना हो गए। डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा दौड़ पड़े और उनके पीछे पुलिस अधिकारियों और पुलिस कर्मियों को भी दौड़कर पसीना बहाना पड़ा। जगतगुरु शंकराचार्य का कार्यक्रम जो पुष्कर में चल रहा है वहाँ जाऊँगा। अगला पड़ाव कहाँ रहेगा? पुष्कर जगतगुरु शंकराचार्य के साधना शिविर में। मैं मेरी हर कोशिश करूँगा जी पुलिस अपनी बने कितनी भी कोशिश कर ले मैं वहाँ जाऊँगा। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए राज्य सरकार की ओर से रोडवेज बसों की निःशुल्क व्यवस्था की गई। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 13 से 16 मई तक आयोजित की जा रही है। कांस्टेबल परीक्षा में परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए राज्य सरकार की ओर से रोडवेज की बस निःशुल्क रखी गई है, जो कि 12 मई से 17 मई तक प्रतियोगी कांस्टेबल परीक्षा के परीक्षार्थियों के लिए निःशुल्क चलाई गई है। यहाँ पे बहुत ही कड़ी सुरक्षा थी। कई बच्चों के जो है वो जूते भी खुलवाएंगे। हाँ क्या हुआ था? जूते, नाक के, कान के टॉप्स, सुन्नी वगैरह सारे रखवा लिए। पेपर में कोई त्रुटि वगैरह थी? नहीं सर, कोई त्रुटि। कितने मार्क्स का पेपर है? 150 क्वेश्चन थे। अच्छा, इसमें क्या नेगेटिव मार्क्स? हाँ, 1/4। अभी काहे का पेपर था? राजस्थान पुलिस का। किस विषय का? इसमें सारे विषय हैं सर, पॉलिटिकल साइंस, कंप्यूटर, महिला एवं बाल अपराध, हिस्ट्री वगैरह सारे थे। आप कहाँ से आए हैं? चौक से। आपका नाम बताएं। पिंकी कंवर। जयपुर से आए। सुबह जब सेंटर पे आए थे तो किस तरह की व्यवस्थाएं थी? अच्छी व्यवस्था थी सर। कई लोगों को चप्पल वगैरह जूते उतरवाए गए? हाँ सर, सब लगभग जिनके शूज थे उनको उतरा दिए। अच्छा, अंदर किस तरह की व्यवस्था है? क्या कोरोना को लेकर कोई विशेष व्यवस्था है? हाँ सर, 1 गज की दूरी थी, मास्क वगैरह सब था। क्या सर? हाँ सर। अच्छा, यहाँ जो पेपर था वो इसमें कोई त्रुटि वगैरह थी? ना, कोई त्रुटि वगैरह नहीं। अच्छा, किस तरह का पेपर गया आप? हमारे सर मैंने 140 किया था। अच्छा, जो पेपर था वो क्या सिलेबस के अकॉर्डिंग था? हाँ सर, सिलेबस के अकॉर्डिंग था। 1 घंटा लेट कैसे हो गया? क्या क्वेश्चन, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए? सर जीके के थे, कंप्यूटर रीजनिंग थे। करंट थे या? हाँ करंट थे सर, 10 क्वेश्चन। किस तरह के? सर लगभग 2021 के थे। कितने मार्क्स का पेपर? सर 150। आप काहे का पेपर हुआ? क्या सर? आप किस चीज़ का पेपर है? कांस्टेबल का ये एक ही है। हाँ सर। आपका नाम? रविंद्र विष्णु सर, जोधपुर से। आपको आने में दिक्कत नहीं है? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। क्या सर? आपको कहाँ ठहरना है? आपको व्यवस्था दे दी है? वापस बोलो। ठहरने की व्यवस्था कहाँ पे उपलब्ध है आपको? मेरे फ्रेंड के यहाँ थी, यहीं से अजमेर में। भर्ती परीक्षा की ओर से जिला पुलिस ने किए पुख्ता इंतजाम। जिले में आज से 3 दिन तक चलने वाली पुलिस भर्ती परीक्षा में पुलिस की अग्नि परीक्षा होगी। प्रदेश भर में लाखों की तादाद में अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। तो वहीं वार्षिकोत्सव के मौके पर गुरुवार शाम निकाली गई भव्य शोभा यात्रा में निजाम एंड पार्टी की ओर से भजन गायक विमल गर्ग द्वारा एक से बढ़कर एक भजन प्रस्तुत किए गए। ढोल, नगाड़े, ताशे, बैंड बाजों और भजन मंडली के साथ 251 रंग बिरंगे निशानों के बीच श्याम बाबा ने नगर का भ्रमण किया। शोभा यात्रा में 22 फीट के हनुमान जी, केरल की संजीव झाकिया और श्री कृष्ण लीला और राम जी का रथ विशेष आकर्षण का केंद्र रहे। शोभा यात्रा मदार गेट स्थित सूरज कुंड मंदिर से प्रारंभ होकर गांधी मुख्य बाजारों में भ्रमण कर वापस मदार गेट सूरज कुंड मंदिर पहुंचकर समाप्त हुई।
श्याम बाबा की सवारी मदार गेट से शुरू शहर के अलग अलग स्थानों पर और अलग अलग ये अपने श्याम बाबा की वार्षिक उत्सव का प्रोग्राम चल रहा है और मेरा प्रोग्राम अपने किशनगढ़ से, मैं खुद कपिल शर्मा पत्रकार हूँ, एक अनुभव न्यूज़ पेपर से, और ऐसा प्रोग्राम अच्छे से अच्छे होते रहे। सब ठाकुर जी जो करते हैं और भाई साहब के ऊपर बहुत आशीर्वाद है श्याम बाबा का। हर साल प्रोग्राम का आनंद लेते हैं भाई साहब और सबको आनंद दिलवाते हैं। ठाकुर ये अपने सामाजिक परंपरा की चल रही है सारी जागी है। मेरा कपिल शर्मा पत्रकार एक अनुभव न्यूज़ किशनगढ़ पार्क से। 2 वर्ष के कोरोना काल के बाद बाबा श्याम फिर निकले हैं सवारी लेकर के, और पूरा शहर पूरे उत्साह और उमंग के साथ में बाबा का स्वागत कर रहा है, क्योंकि हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। मुझे लगता है कि ये उत्सव, ये उल्लास, ये उमंग, ये उत्साह अजमेर की जनता में और अजमेर की सड़कों पे उभरा हुआ दिख रहा है कि झंडे लिए हुए। न्यायालय के विधान न्यायाधीश बन्नालाल जाट ने ब्यावर चर्चित मामले में 2 आरोपी को अंतिम सांस तक जेल में रहने और 74,000 रुपए का जुर्माना किया। अजमेर पोक्सो न्यायालय के विधान न्यायाधीश बन्नालाल जाट ने ब्यावर के चर्चित मामले में मासूम बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने वाले 2 आरोपियों को अंतिम सांस तक जेल में जीवन व्यतीत करने और 74,000 रुपये से अर्थदंड से दंडित किया। ब्यावर के चर्चित मामले में पोक्सो न्यायालय ने सुनाया ऐतिहासिक फैसला। रोल कराओ। आज एक अहम फैसला सुनाया है। काफी चर्चित विवाद मामला था जो बच्ची को मां के आंचल में छुड़ा के लेकर चला। किस तरीके का फैसला आया और क्या न्यायालय ने टिप्पणी की? देखिए, आज पोक्सो कोर्ट के विशिष्ट न्यायाधीश माननीय श्री बन्नालाल जी जाट द्वारा बहुत ही चर्चित मुकदमे के अंदर फैसला सुनाया कि ब्यावर का एक बहुत ही चर्चित मामला था, जिसमें छोटी 7 वर्षीय नाबालिग बच्ची अपने माता पिता के साथ डेरे में सो रही थी और डेरे से अभियुक्तगण उस बच्ची को उठाकर ले गए और उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म जैसी घटना घटित की। पुलिस ने उसी समय वहां पर गश्ती दल की गाड़ी जा रही थी और वो तीर्थ नगरी पुष्कर में शुक्रवार से स्वामी शंकराचार्य निश्चलानंद जी महाराज के सानिध्य में 23वां साधना एवं चिंतन शिविर का शुभारंभ हुआ। तीर्थ नगरी पुष्कर में आयोजित 23वें साधना एवं चिंतन शिविर धर्म सभा को संबोधित करते हुए जगत गुरु शंकराचार्य ने कहा कि भगवान की शरण में जाना भी एक प्रकार से धर्म होता है, इसलिए धर्म का रास्ता कभी नहीं छोड़े, धर्म को अपनाएं। हिंदू धर्म संगठित को एकजुट होकर धर्म के प्रति आस्था रखे, तभी हमारा देश भारत हिंदू राष्ट्र घोषित होगा। जगत गुरु शंकराचार्य भगवान की, धर्म सम्राट स्वामी करपात्री जी महाराज की, जगत गुरु शंकराचार्य गोवर्धन पीठाधीश्वर महाराज की, पुष्कर क्षेत्र की, हर हर महादेव। सुरक्षित, संपन्न, सेवापरायण, स्वस्थ, सर्वहितप्रद व्यक्ति और समाज की संरचना में अपने जीवन का उपयोग और विनियोग होना चाहिए। सबके पूर्वज सनातनी वैदिक आर्य हिंदू सिद्ध होते हैं। अन्यों के हित का ध्यान रखते हुए हिंदुओं के अस्तित्व और आदर्श की रक्षा, देश की सुरक्षा और अखंडता के लिए कटिबद्धता का परिचय देना चाहिए। मठ, मंदिर और तीर्थ हमारे धार्मिक आध्यात्मिक दुर्ग या किले हैं, ये विकृत न हो पावें, इसका ध्यान रखना चाहिए। हिंदू राष्ट्र को लेकर आपकी तीर्थ यात्रा है ऐसा बताया जा रहा है, तो क्या प्रयास रहेगा और कब तक चलेगा? चलता रहेगा। यह तो
सबके पूर्वज सनातनी वैदिक आर्य हिंदू थे। इस रॉकेट, कंप्यूटर, एटम, मोबाइल के युग में भी सनातन वैदिक आर्य हिंदुओं का वेदादि शास्त्र सम्मत सिद्धांत न केवल दार्शनिक अपितु वैज्ञानिक और व्यावहारिक धरातल पर भी सर्वोत्कृष्ट है। विश्व स्तर पर उसका प्रसार होने पर पूरा विश्व इसके प्रति आस्थान्वित हो सकता है। अगर भारत स्वयं को हिंदू राष्ट्र घोषित कर देता है तो मॉरिशस आदि 15 देश विश्व के 1 वर्ष की अवधि में स्वयं को हिंदू राष्ट्र घोषित कर देंगे। विश्व में 204 देश हैं, उनमें 15 देश भारत की ओर प्रतीक्षा में हैं। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपके यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।